हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है सेहत पसंद रेसिपीज में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ लच्छेदार पालक के नमकीन पारे। और यह लच्छेदार होने की वजह से बहुत ही अच्छे क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं और सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चाहिए हमें ये इंग्रेडिएंट। पालक के नमकीन पारे बनाने के लिए हमें चाहिए थोड़े से पालक, करीबन ये 70-80 ग्राम पालक है और 2 हरी मिर्च ली है। इसकी हमें प्यूरी बनानी है, तो इसे हमें अभी मिक्सी पॉट में निकाल देती हूँ मैं। हमें इसमें पानी नहीं ऐड करना है और इसमें अभी हम डाल देते हैं 3/4 नमक और 3/4 छोटी चम्मच जीरा। और अब इसे हम पीस लेते हैं। बारीक प्यूरी तैयार करनी है इसकी। ये देखिए, इसकी प्यूरी तैयार हो गई है। तो ये हमने बाउल में निकाल लिए है पालक की प्यूरी और इसके हम नमकीन पारे बनाएंगे। पालक डालने से नमकीन पारे टेस्टी तो बनेंगे ही, साथ ही साथ ये बहुत ही हेल्दी रहेगा। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1 कटोरी गेहूं का आटा और अब डाल देंगे 2 कटोरी मैदा। आप चाहें तो गेहूं का आटा ना ले, 3 कटोरी मैदा ही ले सकते हैं, पर मैं दोनों मिक्स करके बना रही हूँ, जिससे थोड़ा मैदा हम कम यूज करेंगे तो ये थोड़ा और ज्यादा हेल्दी रहेगा। ज्यादा मैदा भी क्योंकि खाना अच्छा नहीं होता है। तो आपको अगर पसंद हो तो आप हाफ डाल सकते हैं या फिर मैदा का यूज कर सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं हम 1 छोटी चम्मच नमक, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। यहाँ पर मैंने ली है हाफ टी स्पून जीरा। इसे हल्का सा आपको इस तरीके से हाथों से मसल कर और फिर डालना है। और यहाँ पर ले लिया है 1 छोटी चम्मच अजवाइन। इसे भी हाथों से इस तरीके से थोड़ा सा मसलते हुए उसके बाद आपको डालना है। अब डाल देते हैं 1 छोटी चम्मच चाट मसाला। इससे बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। आप चाहे तो मैगी मसाला भी डाल सकते हैं। और अब इसमें डाल देते हैं हम ऑयल। यहाँ पर मैंने तेल को गरम कर लिया था। थोड़ा सा तेल बचा लेते हैं, जरूरत लगेगी तो हम फिर डालेंगे। अब इसे हमें मिक्स करना है। पालक की प्यूरी हम बाद में डालेंगे, पहले हम चेक करेंगे कि हमने जो तेल डाला है वो बराबर है या नहीं। उसके लिए आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है। और जब आप इसे मुट्ठी बना के देखेंगे तो मुट्ठी बननी चाहिए। जैसे अभी मैं बना रही हूँ तो ये देखिए बिखर रहा है। तेल इसमें थोड़ा मुझे कम लग रहा है तो मैं इसमें और तेल ऐड करती हूँ। तो ये तेल डाल देते हैं इसमें। करीबन 3 से 4 बड़े चम्मच तेल डाला है। अच्छे से इसे इस तरीके से आपको हाथों से इसे मसलते हुए तेल को आटे में लगाना है। ये देखिए, इस तरीके से ये मुट्ठी बन रही है। ये इस तरीके की मुट्ठी बननी चाहिए। डाल देते हैं पालक प्यूरी, थोड़ा थोड़ा करके डालते हैं। जरूरत लगेगी तो हम और डालेंगे। और हमें बिल्कुल टाइट आटा मसलना है, जैसा हम पूड़ी के लिए आटा जो मसलते हैं वैसा आटा में मसलना है। आपको जरूरत पड़ने पे थोड़ा सा आप पानी ले सकते हैं। इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए डो तैयार करेंगे हम। अब इसमें हम थोड़ा सा आधे चम्मच तेल और डाल लेते हैं और इसे एक जैसा कर लेते हैं। इस तरीके से सख्त आटा मसलना है हमें। और इसकी अब हमें लोई बना लेती हूँ। इस तरीके से छोटी छोटी लोई बनाते हैं, क्योंकि हमें इसकी पतली रोटी बनाएंगे। तो अभी मैं 3 बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने 2 बड़े चम्मच तेल ले लिया है और इसमें अब हम डाल देंगे 4 बड़े चम्मच मैदा। आप चाहें तो उसकी जगह बेसन को भी डाल सकते हैं। इसे मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर लोई पे मैंने तेल लगा लिया है और अब इसे हम बेल लेते हैं। पतली से हमें रोटी बेलनी है।
ये ऐसी ये पतली सी रोटी बेल ली है, इसे अभी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और ऐसी 2 रोटी और तैयार कर लेते हैं। हमें टोटल 3 रोटी बनानी है एक बार में। तो यहाँ पर ये इस तरीके से रोटी बेल ली है, तीनों रोटी बेल ली है मैंने। और इस पे अब हम ये जो हमने पेस्ट तैयार करा है इसे डाल देते हैं। इस तरीके से इस पे ये लगाना है और इस पर अब दूसरी पूरी को इस तरीके से फैला देंगे, इस पे लगा देंगे अच्छे से और दबा देंगे। और इस पर भी हमें इसी तरीके से इस पे लगाना है। और तीसरी रोटी को भी इस पे लगा देना है इस तरीके से। और इस पर भी हमें वापस ये पेस्ट लगाना है। अब इसे हम रोल करेंगे, बिल्कुल टाइटली रोल करना है, इसे दबाते हुए बिल्कुल। इसे अब थोड़ा सा इस तरीके से दबाते हुए इसे थोड़ा सा रोल करें। एक रोल बनाना है हमें। ये देखिए रोल बन गया है। तो अब इसे हम काट लेते हैं बराबर साइज में। और अब इसे इस तरीके से ये आपको दबाना है, इस तरीके से सभी दबा दीजिए। और अब एक लोई जो है इसे लेकर आपको इसे बेलना है इस तरीके से। इसे यहाँ पे इसे दबा दे अगर ये ओपन हो रहा है तो, और इस तरीके से बेल देंगे तो बिल्कुल लच्छेदार ही बनेगा हमारा। बहुत ही अच्छी लेयर दिखेगी जब ये तल कर बाहर आएंगे। तेल गरम करने के लिए मैंने रख दिया था, तेल गरम हो चुका है। तो अब इसमें डाल देते हैं हम। जितनी आ जाए उतनी हमें पूरी डालनी है। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। अब इसे हम 15-20 सेकेंड बाद टर्न करेंगे। और दूसरी साइड भी हम इसे फ्राई कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे ये खस्ता बनेंगे क्योंकि इसमें जो लेयर्स है वो इसको और अच्छा खस्ता बनाएगी। अब आप देख रहे होंगे झाग भी थोड़े कम हो गए। हल्का सा हमें गैस की फ्लेम को बढ़ा देना है, लो टू मीडियम कर रही हूँ मैं। हल्का सा ये गोल्डन हो जाएंगे तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। निकाल लेते हैं अब इसे। देखिए ये देखिए हल्के से लाइट ब्राउन दिख रहे होंगे आपको। और जब आप इसे बजाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से आवाज आ रही है। हो गए हैं तो इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। तो और भी इसी तरीके से हम बना लेते हैं। तो ये देखिए हमारे लच्छेदार पालक के नमकीन पारे तैयार हो चुके हैं। बहुत ही अच्छे ये हेल्दी परफेक्ट स्नैक है सफर के लिए, या चाहे आप चाय के साथ खाएं। बच्चे और बड़ों सभी को बहुत पसंद आएंगे। मैं इसे आपको ब्रेक करके बताती हूँ। देखिए इसकी लेयर्स कितनी अच्छी ये लेयर्स बनी है, बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए ये जो आवाज है उसी से आप पहचान सकते हैं कि कितने अच्छे ये क्रिस्पी बने हैं। तो आप जरूर बनाइए, खाइए और कैसा बना कमेंट करके जरूर बताइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और हाँ, सब्सक्राइब जरूर करना और साथ ही में न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर करना। थैंक यू।